Hello guys, welcome back to my channel Wow English Learning. Today we learn 50 birds name with picture. Our first word is तोता. तोता को हम इंग्लिश में पैरोट कहते हैं, पैरोट. मुर्गा. मुर्गा को हम इंग्लिश में कॉक कहते हैं, कॉक. मोर. मोर को हम इंग्लिश में पिकॉक कहते हैं, पिकॉक. उल्लू. उल्लू को हम इंग्लिश में आउल कहते हैं, आउल. कबूतर. कबूतर मीन्स पिजन, पिजन. मुर्गी. मुर्गी मीन्स हैन, हैन. कौवा. कौवा मीन्स क्रो, क्रो. हंस. हंस मीन्स स्वन, स्वन. कोयल. कोयल मीन्स कुक्कू, कुक्कू. सारस. सारस मीन्स क्रेन, क्रेन. फाख्ता. फाख्ता मीन्स डब, डब. चील. चील मीन्स ईगल, ईगल. बुलबुल. बुलबुल मीन्स नाइटिंगल, नाइटिंगल. राजहंस. राजहंस मीन्स फ्लेमिंगो, फ्लेमिंगो. बटेर. बटेर मीन्स कुयाल, कुयाल. तीतर. तीतर मीन्स पैट्रिज, पैट्रिज. शुतुरमुर्ग. शुतुरमुर्ग मीन्स ऑस्ट्रिच, ऑस्ट्रिच. मैना. मैना मीन्स मैना, मैना. गरुड़. गरुड़ मीन्स काइट, काइट. रामचिड़िया. रामचिड़िया मीन्स किंगफिशर, किंगफिशर. हुदहुद. हुदहुद मीन्स हुपी, हुपी. बाज. बाज मीन्स हॉक, हॉक. पपीहा. पपीहा मीन्स हाक कुकू, हाक कुकू. काठफोड़वा. काठफोड़वा मीन्स वुड पीक, वुड पीक. तेल. खंजन. खंजन मीन्स वेगटेल, वेगटेल. गिद्ध. गिद्ध मीन्स वॉल्चर, वॉल्चर. गौरैया. गौरैया मीन्स स्पैरो, स्पैरो. चकता. चकता मीन्स स्काई लार्क, स्काई लार्क. मोरनी. मोरनी मीन्स पीहन, पीहन. नीलकंठ. नीलकंठ मीन्स ब्लू जय, ब्लू जय. पहाड़ी तोता. पहाड़ी तोता मीन्स माकेव, माकेव. बतख. बतख मीन्स डग, डग. टिटहरी. टिटहरी मीन्स पोविट, पोविट. पैंगुइन. पैंगुइन मीन्स पैंगुइन, पैंगुइन. बगुला. बगुला मीन्स ग्रेट इग्रेट, ग्रेट इग्रेट. कीवी पक्षी. कीवी पक्षी. कीवी पक्षी मीन्स कीवी बर्ड, कीवी बर्ड. भुजंग. भुजंग मीन्स ब्लैक ड्रोंगो. पत्थर चिड़िया. पत्थर चिड़िया मीन्स कस्टर्ड बेंटिंग, कस्टर्ड बेंटिंग. मछली मार पक्षी. मछली मार पक्षी मीन्स एस्प्रे, एस्प्रे. गिद्ध. सफ़ेद गिद्ध मीन्स इजिप्शियन वल्चर, इजिप्शियन वल्चर, इजिप्शियन वल्चर. कचाटोर. कचाटोर मीन्स ब्लैक हेडेड, ब्लैक हेडेड. माहोक पक्षी. माहोक पक्षी मीन्स ग्रेटर कॉकल, ग्रेटर कॉकल. बटेर. बटेर मीन्स कॉमन क्वेल, कॉमन क्वेल. बाया. बाया मीन्स वीबर बर्ड, वीबर बर्ड. सोन चिड़िया. सोन चिड़िया मीन्स सोन चिड़िया बर्ड, सोन चिड़िया बर्ड. मोनाल. मोनाल मीन्स मोनाल, मोनाल. पीलक. पीलक मीन्स
golden oriole, golden oriole. Ababil, ababil means swallow, swallow. Jalkag, jalkag means cormorant, cormorant. पेरू पक्षी means turkey bird, turkey bird. Kalhans, kalhans means grey lag goose, grey lag goose. नीली चिड़िया means blue bird, blue bird. काकातुआ, काकातुआ means ककूत, ककूत. अब आप बताओ कि मोर और मोरनी को इंग्लिश में क्या कहते हैं. Please let me know in the comment section and thank you so much watching this video.